guys, welcome to another episode of the podcast. Today we have a very special guest with us who is an orthopedic surgeon by day and a film critic by night. And I would like to drum roll. For Omer Adil, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, magar main aapko, I must correct you slightly. When you're an orthopedic surgeon and you deal with trauma, you can easily be an orthopedic surgeon by night as well. Okay. And if you criticize films, you can do it in any time of the day, really. So there's no suitability. And as far as I'm concerned, I do so many things. I know exactly. So I was just trying to tell you, you know, that these particular things mingle so well together. If you want to lead a full life, you have to extract whatever you can from every second of the hour and every hour of the day. It makes it so much more easier to do so many things and diversify. Of course. I would like to ask you pehle ki doctor hone se ye movies or art ka itna, you're like a movie encyclopedia, like you know so much about all of that. So ye shift kyun aaya, kaise aaya, aur aap doctor se TV pe ye, what was your journey? Main baat suno Yashwant, pata hai mera masla kya hai ki mujhe ek hi zindagi mili hai aur maine ek hi zindagi mein kai zindagiyan jeeni hain aur isi ek zindagi mein apne har shauk ko, apne har ilm ko, apne har profession ko, apne har passion ko pursue karna hai. To mera masla tum samajh gayi ho. Ab ye nahi ho sakta tha ki is dafa main orthopedic surgeon ban jata aur agle janam mein film critic aur teesre janam mein ek nagan. Ye nahi ho sakta jaise tumhare drama mein hota hai. Khuda ka wasta hai, mere liye ek hi zindagi hai. Yashpal, आप एक काम करते हैं अपने प्रोफेशन के तौर पे, फिर आप 10 चीज़ें करें जिनका आपको पैशन है, सो दैट यू कैन बी एनर्जेटिक, यू कैन बी फुल ऑफ एनर्जी एंड यू कैन बी हैप्पी एंड यू कैन एक्चुअली ओवरकम द मिजरीज ऑफ लाइफ. ये कहाँ लिखा है कि अगर आप एक डॉक्टर हैं और बड़ा अच्छा लोगों का इलाज करें, टाइम कंज्यूमिंग पेशा है ना. ये नहीं, मेरी बात सुने, जिन लोगों ने मुझसे हज़ार गुना ज़्यादा काम किए और तुमसे भी हज़ार गुना ज़्यादा काम किए, उनकी घड़ी पे भी 12 ही बजते थे, 16 नहीं बजते थे. सो इट इज़ हाउ यू यूज टाइम, हाउ वेल यू एक्चुअली मैनेज योर टाइम एंड हाउ क्विकली कैन यू कम्प्लीट अ टास्क और नॉट. वी आर सो लेजी एज अ नेशन. हम पूरी कौम, खुदा ना खास्ता भी क्रिकेट शुरू हो जाए तो यकीन कीजिए दिन के 18-18 घंटे सिर्फ क्रिकेट देख के गुजार देंगे और ये फिर कहेंगे सानू वक्त नहीं मिलता, सानू वेल नहीं मिलता, वी आर वेरी बिजी डूइंग व्हाट. People in my country at the moment are busy doing nothing, absolutely nothing. तो ये कहाँ लिखा है कि busy हैं आप, क्या नहीं कर सकते? इतना वक्त है, एक घंटे में आप इतनी चीज़ें कर सकते हैं कि आप हैरान रह जाएं बिल्कुल. मगर you need to have that particular time management protocol and mode with you. Talking about things that you don't like, you have a major problem with morning shows. Oh, absolutely, absolutely. Why? Because morning shows have made morons out of the Pakistani woman. मेरी बात सुनो बेटा. आप तो पता नहीं कहाँ रहती होंगी, बड़े अच्छे इलाके में रहती होंगी. मैं तो छोटे से गांव का रहने वाला हूँ, उसका नाम किला दीदार सिंह है. किला दीदार सिंह के अंदर एक गल्ला मंडी है, एक मेन बाज़ार है और एक थाना है. उनके पीछे मोहल्ले हैं. अब किला दीदार सिंह के मोहल्ले के अंदर बैठी हुई एक 5 मरले के अंदर लड़की की कोई एजुकेशन नहीं है. शी कांट गो आउट इन टू द स्ट्रीट, शी इज़ नेवर अलाउड इन टू द बाज़ार टू बाय एनी थिंग, एवरीथिंग इज बॉट फॉर हर. वो सब्जी नहीं खरीद सकती, उसका एक्सपोजर दुनिया को कोई नहीं है. एंड सडनली यू हैव दिस पर्टिकुलर वुमन हु इज ड्रेस्ड अप लाइक अ ब्राइड और अ सिंड्रेला और अ क्रिसमस ट्री. और उस लड़की के वो पुरानी लिनन का सूट है जिसका उसकी शॉल भी मैच नहीं करती और एक प्लास्टिक की चप्पल उसने पहनी हुई है. और उसको आके कहती है आज हम बात करेंगे कि फिलर्स का क्या होता है और आपके नेजोलेबियल फोल्ड्स किस तरह प्लम्प किए जा सकते हैं एंड हाउ कैन यू हैव महविश हजात स्पाउट. वो लड़की कहती है ये कौन लोग हैं, ये क्या दुनिया है और ये मुझे कहाँ लेके जा रहे हैं, कहाँ लेके जा रहे हैं. मैंने आज मुंगरे आलू पकाने थे, वो पता नहीं वो और ही दुनिया होगी. यू हैव एक्चुअली मेड सो मेनी वेमेन कंप्लीटली अ विक्टिम ऑफ कॉम्प्लेक्सेस एंड इनफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्सेस. वो औरतें सुबह के वक्त देखती हैं कि 9 बजे के करीब, ये हमारे जो कैमरा मैन इनकी एक बहुत अच्छी दोस्त हैं, वो शी ड्रेसेस अप लाइक अ क्रिसमस ट्री एवरी मॉर्निंग इन द मिडल ऑफ द जुलाई ह्यूमिडिटी. She would have crystals running out of her. और बालों, अच्छा सब लड़कियाँ कहती हैं हाय सारी जिंदगी मेरी माँ ने मैंने कौड़ा तेल लाया, मेरे बाल नहीं. मैं कहूँ कौड़ा तेल उसकी माँ ने ही लाया, ये एक्सटेंशन हैं. एवरी वुमन हैज नाउ गॉट हेयर कमिंग आउट ऑफ देयर हेड एंड देयर ईयर्स. खुदा के लिए बेटा जी मेरी बात सुनो, जिंदगी में आप कहीं जाके मॉर्निंग शो देखें, कहीं जाके देखें. आई लिव्ड इन इंग्लैंड फॉर मोर देन अ कपल ऑफ डेकेड्स. मॉर्निंग शो होता है विच इज क्लोजर टू लाइफ, विच इज हेयर एंड नाउ.
आज तक मैंने किसी मॉर्निंग शो होस्ट को वहां पे कोई टिंसल टाउन बनते नहीं देखा. यार दे वुड वेयर अ स्मार्ट बिजनेस सूट और व्हाट दे वेयर यूजुअली. हमारे यहाँ क्या क्या चीज की खराबी नहीं है. कब तक अब शादियां करवाएंगी. कब तक. ईच मॉर्निंग शो इन देयर रन हैज हैड एटलीस्ट 100 वेडिंग सीजन्स. एक दफा मैं किसी टेलीविजन में बैठा हुआ था तो उनकी रो रही थी कि हाय अगले हफ्ते कर रहे रेटिंग नहीं मिल रही फिर से वेडिंग सीजन कर लेते हैं फिर से. मैं क्या ऐद की तुसी तलाक सीजन करके देखो. मैं क्या इतनी शादियां हो चुकी ना हो यू डिवोर्स. और मैं क्या जितनी शादियां तुमने करवाई हैं उनमें से 90% वैसे भी तलाक हो गई. बेटा जी हमारे यहाँ शादी यशफा इज बेसिकली अ हेरोइन पैक. आप उनको उन शादियों के संगीत में ढोलक में माइयों में मेहंदी के अंदर रंगों के अंदर कपड़ों के अंदर आप उनको डेज कर देते हैं. दे डोंट रियलाइज व्हाट दे आर गोइंग इन फॉर. किसी को पता है दुल्हन को या दूल्हा को कि मेरे साथ होने क्या वाले हैं. उससे पहले हो क्या रहा होता है. करारा कहाँ का बनना है. फूल कहाँ से आने हैं. फोटोग्राफर कहाँ से होगा. बाल कहाँ से बनेंगे. कौन से पार्लर में जा रहे हैं. गानों की प्रैक्टिस एक शादी से 40 दिन पहले गानों की प्रैक्टिस हो जाती कोरियोग्राफर के साथ. मुझे बताइए पूरे घर वालों को पता है कि व्हाट आर वी इन फॉर. और फिर कहते हैं कि ये शादियां करने के बाद तीसरे दिन तलाक क्यों हो जाती है. यू आर नॉट प्रिपेयरिंग फॉर अ मैरिज. यू आर प्रिपेयरिंग फॉर अ वेडिंग. इतना प्यारा जुमला है. पास खरीद और मान कमर यहाँ होता तो पता चलता कि असली जुमले क्या होते हैं. ऑन दैट पॉइंट आपने आप टीवी देखते हैं. आपका इंटरेस्ट है ऑफकोर्स. मेरे पास तुम्हों के बारे में क्या ख्याल है. देखो मैं पहले मैं बात बताऊँ आपको. बेटा जी मेरा ये ख्याल ये है ना. आई एम वेरी फेयर अबाउट इट. 126 ड्रामे आ रहे हैं टीवी के ऊपर. 126 बिल्कुल. जिनमें हर ड्रामे के अंदर मर्द एडल्ट्री कर रहा है. वो बेवफा है. उसके पीछे औरतें रो रही हैं. आंसू निकल रहे हैं औरतों के. एक उसकी बीवी रो रही है. उसकी गर्लफ्रेंड रो रही है. किसी को नहीं पता बेटा. माँ भी रो रही है. बहनें भी रो रही है. पुप्पी भी रो रही है. फिक्र ना करो. हमें रोती हुई औरत इतनी पसंद है कि हम चाहते हैं कि पूरा खानदान रोए. मारे सफेद रंग के बंदों के पीछे क्यों भाई. मगर और थप्पड़ खाए. डोमेस्टिक वायलेंस इज द ऑर्डर ऑफ द डे. इट्स द ऑर्डर ऑफ द डे. इट शुडंट बी. बट दैट्स व्हाट यू लव. अच्छा अब वो किस्सा ये कि 127वां ड्रामा आया जिसके अंदर भाई एक औरत के अंदर इतनी जुर्रत है कि वो एक लूजर हस्बैंड को छोड़ के एक सपोजिटली अमीर बॉयफ्रेंड के साथ रहना चाहती है. वो बख्श दो औरत को. खुदा के लिए आपके यहाँ रोजाना घटिया तरीन मेरी उम्र और मेरी शक्ल का मनहूस मर्द एक यंगर औरत यंगर लड़की अपनी बेटी जितनी औरत के बदन के पीछे भाग रहा है. ठीक है जी. तुम्हारी उम्र के लड़के शुगर आंटीज के पीछे भाग रहे हैं. दो मिसालें मैं तुम्हें 10 तो मुझे भी याद है. शुगर मॉमीज तुम्हें क्या पता कौन कौन आजकल शुगर मॉमी बनी हुई है. समझ आई आपकी जिंदगी के बैकग्राउंड म्यूजिक. एक है तीन. बेटा जी हमारे पिछले 150 साल या 100 साल के जो फिल्म सॉन्ग्स हैं एक गाना नहीं है फिर कई गाने हैं. मैं सो नेम 3 ना द टॉप ऑन द टॉप ऑफ योर हेड. हाय बेटा जी यू आर स्मार्ट मैन यू कैन नेम 3 सॉन्ग्स. बेटा जी एक गाना है जो फोक सॉन्ग था बाद में फिल्म में आ गया और आप लोगों को शायद ना पता हो. उसका गाने का है चन किथां गुजारी यार. मुझे पता है ऐसे तो हर चीज पे तो ना बोले कि क्या मतलब. एक्सीलेंट बेटा जी. इसका जो बेटा जी हर एक ने गाया हुआ. 16 लोगों का जिन्होंने गाया हुआ. समझ आई मेरी बात की. अली सेठी इज द 17th वन बाय द वे एंड अली सेठी हैज डन स्लाइटली बेटर बेटर यू नो वर्जन ऑफ दैट. बेटा इस गाने के अंदर जो पैथोस है वो पता है क्या है. शक. चन किथां गुजर चन कह के प्यार से यानी कुतिया किथे रह राती. चन किथां गुजारी है रात वे मेरा जी दलीलां दे वात वे सारा सारी रात मेरा दिल आपस में आर्गुमेंट करता रहे दलीलें देता रहे कि नहीं किथे रह गया उन्हें. हाय रात पै गई होनी है. ये भी है कि केड़ी माँ दे कोल गया है. समझ आई मेरी बात. ये है इस गाने के एहसासात को समझे बगैर आप जब गाएंगे तो आप इसके अंदर से रूह गस्प कर लेंगे और आप सोचेंगे आपने वर्ड्स कर दिए. बेटा गाना गाना इज नॉट अबाउट लिप सिंकिंग टू द लिरिक्स. इट इज अबाउट एक्सप्रेसिंग द इमोशनल कंटेंट. बिल्कुल. और आप इसके अंतरे सुने कोठे ते फिर कोठड़ा ते कोठे सुखदा घा भला मैं तू तो मैनू भुल गया मैं अजय भी तेरी हाँ भला. मतलब जो टोटल सबमिशन है जो टोटल मोहब्बत है. मैं वैसे आपको बता रहा हूँ बेटा मैं लोगों को कहता हूँ गाना गाया है या समझा है कोई समझ के बगैर गाता है. लिरिक्स पे गौर ही नहीं करते. और बेटा आई मस्ट से समथिंग. ये बात मैं बड़े ही वसूख से एक बात कहने लगा. हमारे दौर की सबसे बड़ी म्यूजिकल ट्रेजेडी क्या है कि हमने जाहिलों को तानसेन बना दिया है.
यहाँ लोग आके बैठे होते हैं अपना प्रोग्राम कर रहे होते हैं, ये धुने आपने कैसे बनाई, फॉर गॉड सेक बढ़ गई धुन और बन गई धुन। बेटा जी जो लोग तबले जो लोग बाजे पे एक सुर कायम नहीं कर सकते, हाउ कैन दे क्लेम टू मेक कंपोजिशंस, हाउ कैन दे बी कंपोजर्स। एंड देन द एंटायर म्यूजिकल फ्रेटर्निटी सिट्स लाइक दिस नॉट बीइंग एबल टू से एनीथिंग, जरूरत भी खत्म हो गई है, बहादुरी भी खत्म हो गई है, हक सच की बात करना भी खत्म हो गई है, फॉर गॉड से कौन सी धुन। बेटा सातवीं पुश्त हो ना किसी मुसिकार की तो फिर अच्छे कंपोजर पैदा होते हैं। डॉक्टर साहब जो रिसेंटली सारी मूवीज आई हैं वो आपने देखी हैं? बिल्कुल देखी है बेटा, बिल्कुल देखी, सारी देखी हैं, सब देखी। अच्छा आई विल स्टार्ट बाय नेमिंग इट, टेल मी इफ यू लाइक देम और डोंट लाइक नॉट लाइक देम, एंड इफ यू लाइक देम तो क्यों अच्छी लगी हैं और अगर नहीं अच्छी लगी तो क्यों अच्छी नहीं लगी। अच्छा मैं एक बात कहना चाहता हूं, रिसेंटली इफ यू लुक एट द लास्ट सो ईयर और सो वी हैव बीन टेरिबली डिसअपॉइंटेड, टेरिबली डिसअपॉइंटेड बाय पाकिस्तानी सिनेमा। कोई एक आदत तो अच्छी लगी होगी ना, आप बताइए, आप मुझे बताइए आपको कौन सी अच्छी लगी, मैं उसको चीथड़े उड़ाता हूं। नहीं मेरी बात, आई हैव जस्ट सीन अ मूवी कॉल्ड सच, Such. This is very recent actually, you know. And such has been, और मैंने क्यों देखी उसमें, उसने कि उसमें मेरी सहेली the brightest star of them all आयशा सना है, समझ आ रही मेरी बात की? ब्राइट करें इसे, तो ब्राइट करें, वो फिल्म इतनी ब्राइट हो गई कि आंखें चकाचौंध हो गई हैं, दिमाग खराब हो गया है, और पहले शो के पहले 13 मिनट में फिल्म फ्लॉप हो गई है। घटिया फिल्म, घटिया फिल्म। पीपल थिंक दैट इफ दे हायर अ सिनेमेटोग्राफर फ्रॉम इंडिया एंड दे शूट इट इन स्कॉटलैंड दे हैव गॉट द फॉर्मूला फॉर सक्सेस। फिल्म कहानी, फिल्म मुकालमा, फिल्म एक्टिंग, फिल्म इमोशंस पे चलती है। एक काले कमरे के अंदर बनी हुई फिल्मों ने बेहतरीन अवार्ड्स लिए हैं, खुदा का वास्ता है। द स्कॉटिश हाईलैंड्स एंड दिस एंड दैट डजंट मेक एनी डिफरेंस। एनीवे मैं इस फिल्म की बुराई कर चुका हूं और आशा सना का जिक्र कर चुका हूं, तो मैंने अपना मकसद हासिल कर लिया। अगला बताएं, परे हट लव, परे हट लव, परे हट लव was an absolutely soulless movie. It had nothing to offer. It was beautifully shot, but it had no story. Why don't you then see documentaries? They are even more beautifully shot. अजीब लोग बातें करते हैं, बड़ी प्यारी उसकी तस्वीरें बड़ी अच्छी हैं। वो यार आप वेडिंग की मूवी फिल्में देखें। मैं आपको ना मेरे ऐसे से जानने वाले खरपति लोग हैं जिनकी बेटी की शादी की वेडिंग की मूवी उस मूवी से कहीं खूबसूरत है, तो फिर वो आप वेडिंग मूवीज देखें या फिर आप डॉक्यूमेंट्रीज देखें, आप सिनेमा ना देखें। सिनेमा इज नॉट अबाउट शूटिंग 4 different वेडिंग्स एंड अ फ्यूनरल एज वेल। खुदा के लिए मैं जब जवान था तो एक फिल्म आई थी 4 weddings एंड अ फ्यूनरल, क्या मूवी थी। मतलब दिस इज अ पन ऑन दैट, यू नो, दिस इज अ बास्टर्डाइज्ड वर्जन ऑफ दैट, नॉट इवन क्लोज टू दैट। वो क्या अलग फिल्म भी ब्लास्फेमी नहीं, फिल्म भी ब्लास्फेमी नहीं है बेटा, ये नहीं, ये कुछ और है। अब तुम हर जगह मेरी वो टर्म नहीं इस्तेमाल कर सकते। मैं चेक कर रही थी कि फिट होता है कि नहीं होता, फेल हो गया नहीं होता, आई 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 मेलोडिक ब्लास्फेमी, क्या उम्दा, लेकिन क्या वैसे बहुत अच्छी, मुझे मजा आया टर्म सुन के। अच्छा उसके नाम सुपरस्टार, कौन सी वाली सुपरस्टार, प्लीज लेट्स पास ऑन, इतनी घटिया फिल्म तो बस तफा। आपने देखी थी पूरी? मैंने भी देखी थी, बेकरा वाला जो वाइड होता है। उफ उफ उफ, सुपरस्टार उसके साथ एक और आई थी हीर मांझा, हीर मांझा, इट वाज डिफिकल्ट टू डिसाइड कि उनमें से ज्यादा बुरी कौन सी है, उनमें ज्यादा बुरी कौन सी है, लेकिन मैं सब कोई नहीं, कोई नहीं है, देयर इज अ टाई, देयर इज अ टाई, इट्स अ टाई। अच्छा तो परे हट लव थोड़ी बुरी है और सुपरस्टार और परे हट मांझा, परे हट लव इसलिए बहुत बुरी है, परे हट लव इसलिए बहुत बुरी है कि फ्रॉम आसिम रजा यू एक्सपेक्टेड अ लॉट, the amount of money that went into it, yeah, the total production value for God's sake, uske baad ab kya dud nikalte hain, aur Aasim Raza ne with his previous movie which was Ho Man Jahan did raise our own expectations, khuda ka waste hai, aap dekhe na, ab main film banaun, meri pehli film hai, meri pehli film hai, to you don't expect too much, magar agar meri ye dusri film hai and I've been making documentaries and ads all my life and I've got such a huge budget, then your expectations become much more. Much so you're more disappointed. So ye sara ke. Magar beta, I must mention some of the good movies that yes. Pakistan has produced. Actor-in-law. Actor. Bhai, wo kaun Nabeel magician hai? Aur ye Nabeel wo bulbule wala nahi hai. Khuda ka wasta hai. Nahi, bulbule wala nahi hai. Sickening. Wo ye jab Nabeel ek sakhar ka naujawan hai, jo ki ek young aadmi hai, jisne kamal film banai hai. Actor-in-law. Kamal banai hai. Which looks like a movie and not a drama. Which has a message. Which has डायलॉग्स विच आर बिलीवेबल, खुदा के लिए ये नहीं है कि वो घास काटने वाला बैठे, आपने सुखा के बाबा गुलाम नबी, तो बाबा गुलाम नबी ने 1.5 मिनट तक इतना लंबा फलसफियाना मुकालमा बोल दिया कि बंदा पागल हो गया, समझ आई मेरी, खुदा का वादा, बाबा गुलाम नबी बस इंसान बनो, क्या उमदा फिल्म बनाई। फिर एक फिल्म है केक, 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 केक
आई थिंक द वे पीपल हैव एक्टेड इन इट आमना शेख की एक्टिंग में यही कहने लगे सबकी एक्टिंग बहुत और वो सनम की एक्टिंग जो है बहुत सनम से आई नो समथिंग बट मेरे ख्याल में आई थिंक बियो जफर हैज डन अ मार्वेलस कैरेक्टर रोल इन इट मार्वेलस बिल्कुल और बियो जफर इज नो ऑर्डिनरी पर्सन We really need to see more of her in our movies. And you know, जो आ रही हैं आजकल अम्माएं और सारी उनको छुट्टी कराएं उनकी खुदा की कसम बेओ सफर इज सो गुड बेओ इफ यू लिसनिंग टू मी प्लीज रिमेंबर यू हैव अ फैन इन लाहौर एंड आई एम नो ऑर्डिनरी फैन बेओ एंड यू नो इट अच्छा यू आर एसोसिएटेड यू पर्सनली क्लोज फ्रेंड्स विद अ लॉट ऑफ द एक्ट्रेसेस जो इस लाइक जो आप लोगों के पुराने लॉट की हैं जैसे बाबरा शरीफ हैं और बड़ी पुरानी पुरानी एक्ट्रेसेस हैं जिनके साथ यू पर्सनली रेशम यू वेरी क्लोज फ्रेंड्स विद I used can to, you, not any longer. Not anymore. But like, can you tell us something about those actresses जो कि हमारे लॉट को नहीं पता? अच्छा बिल्कुल आपको नहीं पता उनका लेकिन मैं दो तीन बातें कहना चाहता हूँ मैंने जिंदगी में जितनी अच्छी चीज़ें सीखी वॉट एवर आई लर्न अबाउट लाइफ एंड हाउ टू लिव इट मैंने अपनी पुरानी अदाकाराओं और गुलकाराओं से सीखी दीज आर वेमेन हु आर अ माइंड एंड ट्रेजर ट्रो ऑफ एक्सपीरियंसेस मैं उस दिन खुशकिस्मत समझता हूँ जब मेरे यहाँ ज़ेबा बेगम तशरीफ़ लाती हैं जब मेरे यहाँ अंजुमन आती हैं जब मेरे यहाँ गोरी आती हैं निशो बेगम जब आती हैं मेरे यहाँ संगीता बेगम जब आती हैं मेरे यहाँ आई फील ब्लेस्ड कि ये वो औरतें हैं जिनको मैं देखता था इतने बड़े स्क्रीन पे और आज मुझे ये सआदत हासिल है कि मैं इनका दोस्त और ये शफकत फरमाती हैं मुझ पर एंड दे गिव मी द ऑनर टू बी माई गेस्ट और ये गेस्ट ऐसे नहीं हैं एक एक जुमला उनका इज फुल ऑफ विजडम विजडम विच हैज़ बीन डिस्टिल्ड फ्रॉम पर्सनल एक्सपीरियंस ये सुनी सुनाई बातें नहीं करती और मैं आपको एक बात बताऊं हमारा एक बहुत बड़ा मसला है कि हम ये समझते हैं कि मलिका तरन्नुम नूरजहां एक बहुत बड़ी गुलुकारा थी एक बहुत बड़ी गुलुकारा होना उनकी ज़ात का एक पहलू था विच इन माई आईज वॉज अ माइनर पहलू वो उससे कहीं बड़ी एक फिलोसोफर थी एक बहुत बड़ी सर्वाइवर थी एक बहुत समझदार तरीन इंसान थी इन माई ओपिनियन मैडम नूरजहां वॉज अ वन वुमन फीमेल लिबरेशन मूवमेंट आपकी सारी औरतों ने और आपकी सारी सियासतदानों ने सिवाय वक्त पे कत्ल होने के और कुछ नहीं किया हुआ मैडम वॉज अ सर्वाइवर समझ आई मेरी बात की वक्त पे कत्ल होना टू पास ऑन द मेंटल टू द नेक्स्ट इन लाइन जिसको एक कागज़ की पर्ची पे कह दिया गया कि मेरी वसीयत के मुताबिक मेरे बाद मेरा सारा पॉलिटिकल करियर जो है वो इंसाफ की गोद में डाल दिया जाए सो मच फॉर डेमोक्रेसी एंड सो मच फॉर डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स खुदा का वास्ता है मैं जो बात अर्ज कर रहा था ना बेटा जी इस मुल्क की अदाकारा और इस मुल्क की गुलकारा इज़ द बेस्ट फॉर्म ऑफ फीमेल्स दैट दिस कंट्री एंड सोसाइटी हैज़ प्रोड्यूस्ड समझ आई मेरी बात की एक एक औरत की ज़िंदगी को मैं देखता हूँ तो मैं कहता हूँ कोई मरहबा कुर्बान जाऊँ मैं तुम पे तुमने क्या कुछ अचीव किए चंद दिन पहले अभी मेरी दो तीन मुलाकातें हुई थी संगीता जी आई थी मुख्तलिफ बापों की बच्चियाँ उनके यहाँ हैं जिनसे उन्होंने शादियाँ की उस औरत ने अकेली ने बैठ के किसी मर्द से पैसे मांगे बगैर तीन बेटियाँ अपनी पढ़ाई लिखाई ब्याहीं उनके बच्चे हुए उनका ख्याल किया उनके बच्चों का जब वक्त आया तो उनकी शादियां की कमाल है ये बात समझ आई मेरी बात कमाल इन दिस सोसाइटी एंड शी रियली वर्क सो हार्ड फॉर इट और एक मेरी बात का बुरा ना मनाना और बुरा मनाते हैं तो मनाएं सौ दफा क्या इजी वे आउट नहीं था संगीता के पास तीन बेटियां थी उनको फिल्में मिला सकती थी उनसे वो काम भी करवा सकती थी जो अक्सर हमारे यहाँ बहुत अमीर और बहुत शरीफ लोग करवाते हैं एंड यू नो व्हाट आई मीन उस औरत ने अपनी बच्चियों को प्रोटेक्ट किया उनकी शादियाँ अच्छी जगह पे की और मैं उनके दो दामादों को जानता हूँ मैं रश्क करता हूँ इतने अच्छे दामाद ढूंढ समझ आई मेरी बात सो फॉर गॉड सेक जो अदाकारा को सारे दिन फप्तियाँ कसते हैं ना आप लोग ये तो गाने वाली है ये तो फिल्मों में आती है ये तो नाचने वाली है वो तुसी आप की हो सारे There are a lot more hard working. पीछे बैठ के कमेंट करना है बहुत आसान होता है बट आगे जाके बहुत आसान बहुत आसान है ये हमारे अपने कॉम्प्लेक्सेस हैं ये हमारी अपनी लो सेल्फ एस्टीम है जो हमें इन औरतों के ऊपर उंगलियां उठाने के लिए कहते हैं That's a very phenomenal story. Absolutely. Tell us something about Noorjahan because I've heard that you're a major, like you're a massive fan. Why shouldn't I be? Why shouldn't? मेरी नजर में अगर आपके पूरे मुल्क ने इस बरे सगीर ने गजबनाक एक औरत पैदा की है तो नूरजहां पैदा की है इन बेना इन यू नो बेसिकली देखें मेरी बात सुनिए 70 साल तक एक करियर को
आपने लीड किया है ये कोई मजाक है इन दिस मैन्स वर्ल्ड शी इन अ पैट्रियार्कल सोसाइटी ऊफ एब्सोल्युटली ड्यूरिंग मार्शल लॉज एंड व्हाट नॉट अच्छा एंड दूसरी बात एक मेरी बात याद रखिएगा हमारे यहाँ जब औरत अपने आप को इंडिपेंडेंट जाहिर करने की कोशिश करती है ना तो मोस्ट ऑफ टाइम व्हाट बिकम्स ऑफ देम दैट दे बिकम अ बुच बिल्कुल यू बिकम अ लेस्बियन फॉर गॉड्स सेक आप कंठी वाले कुर्ते पहनना शुरू कर देते हैं खेड़ियाँ पहनना शुरू कर देते हैं मेकअप मुंह से उतार देते हैं औरत को औरत रह के अपनी अजमत अचीव करनी है मैडम ने अपनी हर फेमिनिन एट्रीब्यूट को अपनी कामयाबी के लिए इस्तेमाल किया अगर सोने का गला था तो वहाँ से ढाल ढाल के सोने की अशरफियाँ बाहर निकाली अगर मरमर जैसा रंग था तो उस रंग को ऐसा चमका के रखा कि देखने वाले की आंखें फिसल जाएं अगर उनके होंठ हसीन थे आंखें हसीन थीं अगर उनको पहनना आता था अगर उन पर कपड़े सजते थे रंग सजते थे अगर उनके ऊपर हीरे ज़्यादा दमक उठते थे मैडम यूज्ड ऑल हर फेमिनिन एट्रीब्यूट्स शी नेवर रिजॉर्टेड टू बिकम अ मैन टू एक्चुअली दैट स्लाइटली offensive to people who are actually not interested in makeup or not interested in being feminine oh, they can like go to that. hell they can go to hell because oh. they don't appreciate ye kya baat hui because they don't appreciate beauty for god's sake you don't have to be beautiful in the acha what is beauty beauty ka standard kya hai beauty ka standard pata kya hai ki jab aap kisi ko dekhein uski baat sune ya usse mile to you should have this high which surges up without a chemical kick So what if you meet a person, a woman that you just described and she actually gives you that high and is very nice, would you change your opinion about that? Why would I? Women who are not feminine, ठीक है? वो अच्छी नहीं हो सकती हैं, वो वाली हाई नहीं दे सकती हैं, वो... मेरी बात समझिए. They can have... Can they be nice? मेरी बात सुनिए. They can have their own brand of beauty, ठीक है जी? हर ब्यूटी हर सब्सक्राइबर के लिए नहीं है बेटा यू गो आउट एंड यू गो टू अ सुपरमार्केट एंड यू आर गोइंग टू बाय कॉफी ऑन अ कॉफी शेल्फ यू हैव 30 डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉफीज यू गोइंग टू पिक वन एंड देयर इज वन फॉर एवरीवन दैट डजंट मीन दैट यू डोंट लाइक कॉफी इट्स जस्ट दैट यू नीड योर ब्रांड ऑफ कॉफी वेदर इट इज डीकैफ और इट इज गोल्डन और इट्स माइल्ड और व्हाटएवर तो बात यही है ब्यूटी की भी यही बात है ब्यूटी का मैंने ये कहा आपके लिए एक स्पेसिफिक है कि दिस इज योर आइडिया ऑफ ब्यूटी जो मैं बात आपको कह रहा हूँ हमारे यहाँ हमेशा ख्वातीन ये समझती हैं टू गिव अप द फेमिनिन वेज इज वन वे ऑफ अचीविंग सक्सेस मेरी बात को मानिए मैं क्या कह रहा हूँ यू डोंट हैव टू डू दैट मैं मैडम के मतलब की बात कह रहा हूँ कि शी यूज एवरी पर्टिकुलर पोटेंशियल दैट शी हैड टू अचीव हर ग्रेटनेस अब मेरी बात समझ आई आपको मेरी बात ये किस अच्छा आउट ऑफ द न्यू लॉट व्हिच आर एक्ट्रेसेस दैट यू थिंक कैन बी लेजेंड्स लेट्स से 20 इयर्स फ्रॉम नाउ नोबडी कैन बी अ लेजेंड नाउ बिकॉज़ नन ऑफ देम सो देयर इज नो होप फॉर एनीबडी नो इट्स नॉट दैट बेटा जी किस्सा ये है कि नाउ द शेल्फ लाइफ ऑफ अ सिंगर और एन एक्ट्रेस इज नॉट मोर देन 2-3 इयर्स टू बिकम अ लेजेंड यू नीड एटलीस्ट अ डेकेड बेटा मेरी बात सुनो मैं बताता हूँ तुम्हें ठीक है जी कुछ साल पहले की बात है मेरे एक जानने वाले हैं वो एक फिल्म में उन्होंने काम किया और शुएब मंसूर साहब की फिल्म थी और उसके अंदर एक लड़की थी उमैमा मलिक ठीक है जी बहुत बड़ी फिल्म थी बड़ी कामयाब हुई ये हुआ वो हुआ उमैमा वॉज गिवन द मैक्सिमम चांस टू एक्सप्लॉयट हर हिस्ट्रियोनिक्स वेयर इज उमैमा मलिक नाउ टुडे कहाँ है वो नो बट अ लॉट ऑफ वुमेन हु आर ऑलमोस्ट अप टू अ डेकेड there's Myra Khan, there's Amra Sheikh. Aren't we up to our eyeballs with Myra Khan? No! I mean, we are. Believe me, Khuda ka waste. There are too many movies with very little choice. That is why Myra Khan is there. Beta, legend ek aur cheez hoti hai. Experimental cinema, which is still reinventing itself, would not produce legends. Meri baat ab yaad rakhiye. Dusri baat hai, television ka treatment on the big screen is not cinema. It is a complete Chimera of two different media. मैं अगर बात कहता हूँ कि आपके यहाँ लेजेंड्स प्रोड्यूस नहीं होगी तो बहुत सोच समझ के कहता हूँ बेटा द बॉडी ऑफ वर्क इज़ वेरी लिटल द बॉडी ऑफ वर्क पाकिस्तान की साल में कितनी फिल्में बनती हैं मैक्सिमम 7 फिल्म और 7 फिल्मों में अगर 7ों में भी मायरा खान आ रही है तो बिलीव मी शी वुड नेवर बिकम अ लेजेंड ये मेरा अपना ख्याल है अभी भी मैंने लेजेंड्स को देखा हुआ है उनकी शक्ल और होती है उनकी पहचान और होती है विद 7 मूवीज कमिंग इन 1 ईयर And exactly the same roles, exactly the same treatment. Legends कहाँ से बनेंगे? The Fine Trouble was the highest grossing movie. Why did you not like it? बेटा जी, a movie which challenges my intelligence and which is a completely ridiculous plot. कि आप यहाँ बैठे हुए हैं,
वीज़ा मिला बगैर आप वहाँ चले गए, नैदरलैंड पहुँच गए, वहाँ से लाहौर आ गए, लाहौर से वहाँ चले गए. खुदा का वास्ता है, वी आर वर्किंग ऑन अ फॉर्मूला. मैं तुम्हें सिर्फ बता दूँ पहली बात में, जब आप फिल्म के पहले 5 मिनट देखते हैं ना, आपको पता चल जाता है ये फिल्म ओरिजिनल है या नहीं है. और भाई जान, वॉल्ड सिटी ऑफ लाहौर, इनर लाहौर, वहाँ के गुंडे कैरेक्टर जो कहीं एग्जिस्ट नहीं करते, मजबूर नशई वहाँ बैठे हुए हैं, और एक आपकी चेज़ जो आपको मुर्गियों, जलेबियों, पठानियों, पुफियों, खिस्सों, कंबलों के ऊपर से लेके जाती है. दिस इज़ नॉट द फर्स्ट मूवी फॉर गॉड सेक. और क्या खुदा का वास्ता है, मतलब वहाँ से ये चेज़, ये लाहौरी कैरेक्टर, ये वॉल्ड सिटी ऑफ लाहौर हैज़ बीन डन टू डेथ. देर इज़ मोर टू लाहौर देन दिस, फॉर गॉड सेक हमें बख्श दें आप खुदा के लिए. और दूसरी बात है, ये फिल्में जिसमें आपने इंडिया पहुँचना है तो आपको कोई वीज़ा नहीं चाहिए. आप यूं फुड़क के गए और वहां जाके नीलम असलम के साथ डांस करना शुरू कर दिया और अगली सीन में फिर वापस आ गए. काफ गंगना कैसी लगी आपको? का वास्ता है, प्लीज डोंट इवन मेंशन दैट मूवी खुदा के लिए. मेरी तबीयत खराब हो रही है थोड़ी सी, इससे पहले कि मैं बिल्कुल ही कोलैप्स कर जाऊं तुम्हारी काफ कंगना कहने के ऊपर और लाम लेट जाऊं. खुदा का वास्ता, रहने दो, वास्ता फार हो गया, लाम लेट जाऊं. वैसे ये बड़े मजे मजे पूरा नाम आई मेरी बात का. A movie should actually appreciate the intellect and intelligence of the audience. It should not humiliate our intelligence and our intellect, for God's sake. Before I make a boomerang, the last movie I want to ask you about is Jawani Bhirniyani. Good movie. Good movie. Part 1 was excellent. Finally! Part 1 was excellent. Aap Jawani Phir Nahi Aani ka pehle 10-15 minute dekhen. Hats off to somebody like Bilal Lashari. Bilal Lashari actually lent his scene from his movie War to be used as a pun and as a joke in the first 10 minutes of the movie. And you know, hats off to Nadeem Beg, who actually completely beautifully exploited that particular sequence. But ye high intelligence film hai, ye bahut achhi film hai. Jawani Bhirniyani, you have to understand, people have to enjoy something, they don't have to be challenged every time. Magar main jo baat keh raha hu na, kisi ko nahi pata कि वो इतना सीरियस सीक्वेंस जो वार का था उसको किस तरह इस्तेमाल किया गया. एंड विद बिलाल लाशारी, बिलाल, दिस इज़ व्हाट अ बिग डायरेक्टर इज़ ऑल अबाउट, दिस इज़ व्हाट अ बिग मैन इज़ ऑल अबाउट. दे आर नॉट सीरियस अबाउट देमसेल्व्स, दे कैन ऑलवेज बी अ जोक, दे कैन ऑलवेज प्ले अ जोक एंड टेक इट इज़ वे. मैं ये बात कह रहा हूं खुदा के लिए. सो आई थिंक दिस इज़ ग्रेट, बाकी मैं मजाक नहीं कर रहा. इट्स अ गुड मूवी, फाइनली यू लाइक समथिंग, वी आर हैप्पी विद इट. एंड इन दैट मूवी, यू नो, महविश एक्चुअली, हु रिसेंटली हैड अ लिप्स पफ्ड अप, looks very nice. Yeah, yeah. बिल्कुल, स्पेशली इन दैट पर्टिकुलर थाईलैंड डांस नंबर और समथिंग. इन द क्लब सीन. कि पता नहीं शायद उसमें बिल्ली वाला उसने किया था या वो दूसरे वाला किया था, लेकिन अच्छी लगी थी. अच्छी लगी थी. अच्छा, नाउ वी हैव टू मेक अ बूमरैंग. हां बिल्कुल. तो नाउ व्हाट इज द थिंग यू वांट टू डू, लाइक डू यू वांट अ वेव, व्हाट डू यू वांट टू डू? वेल, आई थिंक यू नो, यू आई कैन डू एनीथिंग दैट यू वांट रियली, बट लेट्स कीप इट वेरी मॉडेस्ट. ओके, व्हाट डू यू वांट टू डू? मे बी लाइक द सीन यार तुम्हारे बूमरैंग, आई एम लुकिंग सो डार्क. आप ले फिर, आप बना ले. हां ये देखो, दिस इज मच बेटर. यू हैव टू press that. I'll have to press and that. Do something. And do something. But won't you do something first? I will, but like, what do you, like, we have to do it together now. If I'm holding the camera, I can't do much, can I? चलो ठीक है, बस हो गया, हो गया. एक हाथ से पकड़ लेना, this holder, एक second. Here you go, you can. Excellent, बिल्कुल. ठीक है, you go like, हाँ, ठीक है? बिल्कुल. Okay, one, I'm gonna hair flip. बिल्कुल. One, okay. Two, three, go. So thumbs up. Oh, that's a thumbs up. That's very close to the screen. But thank you so much for being here. You were an absolute treat to talk to. It's so nice. I hope you mean it. I really hope you mean it. No, I do mean it. I absolutely mean it. Thank you so much for being here. We had Dr. Omer Adil with us, and we wish you very well for your future endeavors. Thank you very much for being here. And I wish you all the best as well. You know, keep doing this, and you'll become an expert very soon. Thank you very much.